अस्सलामुअलैकुम। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं जी। आज मैं आपको बताऊंगा कि कंप्रेसर के अंदर से अक्सर घरों में ये होता है कि कंप्रेसर फ्रीज़र के अंदर कोई छुरी लग जाती है जिसके अंदर फ्रीज़र लीक हो जाता है। तो उस लीकेज की वजह से फ्रीज़र के अंदर, सिस्टम के अंदर और हत्ता के कंप्रेसर के अंदर भी पानी आ जाता है, जिसकी वजह से कंप्रेसर शॉर्ट भी हो जाता है। अक्सर कंप्रेसर शॉर्ट हो जाते हैं या फिर जो है ना इनके अंदर पानी रह जाता है, इसको निकालना एक मसला होता है। तो सिस्टम के लिए तो ये है कि उसको नया आप फ्रीज़र की प्लेट डाल लें, नीचे वाले खाने में प्लेट डाल लें, तो या उसको टाँका लगा के आपने CTC से किसी और चीज़ से साफ़ कर दिया। कंप्रेसर का मसला आता है, तो इसके लिए आपने करना क्या है, बहुत आसान तरीका है जो मैं आज आपको बताने लगा हूँ। इसके लिए आपने ये करना है कि कंप्रेसर का लीडें सारी खोल के, यहाँ से खोल के इसका ऑयल निकाल लेना है। इसका जो अपना ऑयल है इसके अंदर, इसको ऑयल को निकाल के कंप्रेसर को हल्की आंच के ऊपर चूल्हे पे रख दें। ऑयल निकाल के चूल्हे पे रख दें और इसको नीचे आग जला दें। ये 15, 20, 25 मिनट जो भी है, हल्की आंच के अंदर कंप्रेसर बिल्कुल गर्म हो जाएगा। इसका डोम सारा गर्म हो जाएगा। इसके अंदर से जितना जो होगा ना पानी अंदर डोम में होगा, या तो वो बुखारात बन के, वो जो है ना गैस बन के, वो जो है ना पानी निकल जाएगा, यहाँ से बाहर निकल आएगा, लाइनों से बाहर आ जाएगा। अच्छा, करना इसके बाद क्या है, जो कंप्रेसर का ऑयल आपने निकाला है उस ऑयल को भी आपने फुल गर्म करना है। बिल्कुल उसको जोश देना है कि पानी जिस तरह पानी उबलता है इसी तरह ऑयल उबलने लगे। एक तो उससे ऑयल से पानी निकल जाएगा। दूसरा ये है कि वो जब पानी थोड़ा हल्का, ऑयल ठंडा हो जाए हल्का सा, तो इस कंप्रेसर को चला लें, उसी ऑयल को दोबारा चार्ज करें। कंप्रेसर के अंदर उसी ऑयल को दोबारा चार्ज करें। ये ख्याल करें कि उसके अंदर जो कचरा है उसको छान के साफ़ कर लें, दोबारा चार्ज कर लें, कुछ देर के लिए चलाएं, चला के फिर उस ऑयल को बाहर निकाल दें। उस ऑयल को अभी आपने बाहर निकाला, फिर कंप्रेसर को थोड़ी देर के लिए गर्म करें कि अगर अभी फिर भी कोई नमी रह गई है तो दोबारा कंप्रेसर को चूल्हे पे गर्म करके उसको, इसके डोम को गर्म करें तो वो नमी सारी निकल जाएगी। अब दूसरी दफ़ा उस ऑयल को गर्म करके फिर इसके अंदर डालें, फिर कंप्रेसर के अंदर डाल के कंप्रेसर को चला दें। 10, 15, 20 मिनट चले, उसके बाद उस ऑयल को आप निकाल के गिरा दें और उसके बाद इस कंप्रेसर के अंदर आप नया ऑयल चार्ज करके इस कंप्रेसर को आप सिस्टम में लगा दें। इस तरह ये होगा कि जितना भी है इसके अंदर जो है जो नमी है, जो भी है, वो उस गर्म ऑयल की वजह से प्लस इसको गर्म करने की वजह से वो नमी बिल्कुल निकल जाएगी। आपको बार बार जो है ना बाद में कैपिलरी चोक होने का मसला ही नहीं आएगा। ये मेरे अपने ज़ाती तजर्बे हैं, मैं ख़ुद करता हूँ इस काम को। जो भी ऐसा कंप्रेसर आता है मेरे पास जिसमें अंदर फ्रीज़र में छुरी लगी होती है, लीकेज होती है, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, उसके लिए मैं कंप्रेसर को भी गर्म करता हूँ और उसको उसी पुराने ऑयल को गर्म करके 2-3 दफ़ा कंप्रेसर में डालता हूँ। उसके बाद इस कंप्रेसर का ऑयल को गिरा के नया ऑयल चार्ज करके कंप्रेसर को सिस्टम में लगा देता हूँ, फ्रीज़र में, चिलर जो भी है उसमें लगा के उसको गैस चार्ज करता हूँ। कभी तो दूसरी दफ़ा यानी कि कभी चांस भी नहीं बना के 1% भी शक नहीं होता है कि आपका फ्रिज जो है वो चोक होगा, 100% चलता है। तो ये थी आज की वीडियो जी। वीडियो को लाइक भी कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम।